क्या आपने कभी सोचा है कि दूसरों को देखकर आपको भी उबासी क्यों आने लगती है? अगर नहीं सोचा तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ आखिर ऐसा क्यों होता है। दरअसल एक स्टडी के मुताबिक इंसान को उबासी आने का कनेक्शन उसके दिमाग से होता है। काम करते हुए जब हमारा दिमाग गर्म हो जाता है तो इसे ठंडा करने के लिए उबासी आती है। जमाई आने से हमारे शरीर का टेम्परेचर स्थिर हो जाता है। वहीं जब हम किसी और को देखते हैं तब हमारा जो मिरर न्यूट्रॉन सिस्टम होता है वो एक्टिव हो जाता है। ये सिस्टम हमें उबासी की नकल करने के लिए प्रेरित करता है। यही वजह है कि ड्राइवर के बराबर वाली सीट पर बैठे व्यक्ति को जमाई लेने या नींद के लिए मना किया जाता है, क्योंकि ऐसा करने से ड्राइवर को भी जमाई आती है और उसे नींद का अनुभव होता है।